अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ैनुल हसन है, डायरेक्टर ह्यूमन राइट्स डिस्ट्रिक्ट इस्लामाबाद से। और इस टाइम हम मौजूद हैं मरी के अंदर, जहाँ पे शदीद तरीन बर्फ़बारी की वजह से बहुत सारे लोग जो हैं वो गाड़ियों में फंस गए हैं। और ये बर्फ़ानी तूफ़ान इतना शदीद था कि इसने सब लोगों को अपनी लपेट में ले लिया। जो लोग भी सफ़र के अंदर मौजूद थे, गाड़ियों के अंदर सफ़र कर रहे थे, और मोस्टली लोग इसमें बेहोश हैं। बहुत सारी ख़वातीन, बच्चे गाड़ियों के अंदर बुरे तरीके से फंस चुके हैं। और तमाम लोगों से दुआ की अपील है। इसके अलावा कुछ लोगों को हमने जगाने की कोशिश की है, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको जगाने की कोशिश की, कुछ उठ गए हैं और कुछ नहीं उठ पा रहे। गालिबन वो बेहोशी की हालत में हैं। बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई है। इसलिए तमाम लोगों से दुआ की अपील है। ये 483 एक गाड़ी का नंबर है, KX। काइंडली ये वीडियो मेरी जहाँ जहाँ तक पहुँच रही है, वो लोग हमसे कांटेक्ट करने की कोशिश करें अगर इनको कोई जानता है या इस गाड़ी के नंबर को कोई पहचानता है। बाकी आप यहाँ पे हालात देख सकते हैं। तमाम लोगों से दुआ की अपील है। और तमाम लोग जो इस टाइम मरी की तरफ रुख कर रहे हैं, कराची से, लाहौर से या पाकिस्तान के किसी भी शहर से, तो काइंडली फिल वक्त मरी की जानिब रुख मत करें, मरी की जानिब मत आएँ। हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं और रोड बिल्कुल स्टक हो चुके हैं। और हम जो फर्दर इंफॉर्मेशन है वो अपनी बाकी वीडियोस में मैं आपको साथ साथ बताता चलता हूँ। काइंडली ये हमारी गाड़ी है जी, ये देखें। ये देखें, इस गाड़ी में पूरी फैमिली डेथ हो गई है। नहीं नहीं ठीक है। बच्चे ले गए नहीं आए भाई, चार पिछली सीट पे बच्चे ट्रैक के रानी वालदा और फिर दाव देखो यार, चलते जाएं जी, रास्ता कोई नहीं चलते जाएं। जाते जाएं उस साइड का दरवाजा खुला है। हाँ ये खोला हुआ था कि वो घर वाले ना को राब्ता शाब्ता हुए ना, फिर भेजने 483 ये गाड़ी नंबर है जी, 483। इसमें पूरी फैमिली डेथ हो गई है, देख सकते हैं। और इस गाड़ी में हम लोगों ने लोगों को जगाया, इसलिए बाकी लोग सेफ हैं। ये हमारी गाड़ी है 2445, देख सकते हैं ये हालात हैं। इतनी स्नो है, ये गाड़ी की छत है, कोई सामान कुछ भी नहीं है, खाली छत है। और ये इतनी स्नो है इधर। आदमी लोगों की जान है जा रही है।